हेलो एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं अनबॉक्सिंग करूंगा नॉइस एक्स3 ट्रूली वायरलेस ब्लूटूथ ईयरबड। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बॉक्स के ऊपर साइड पे नॉइस की ब्रांडिंग, शॉर्ट एक्स3 बेस लिखा है, ब्लूटूथ वर्जन 5.0। यहाँ पर लिखा है इसका प्राइस, देख सकते हो। चलिए इसका फटाफट से अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। ये किधर से खुलेगा? यहाँ से। ये हमारा प्रोडक्ट तो लिखा है, ये वारंटी के लिए है। थैंक यू से लेटर आया है नॉइस की तरफ से। यहाँ पे हमारा प्रोडक्ट, इसको सेट करके बॉक्स में क्या क्या देख लेते हैं। यहाँ पे है कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स, अपने कानों के हिसाब से फिटिंग कर सकते हो आप लोग। और यहाँ पर है एक माइक्रो यूएसबी चार्जिंग के लिए। इसका लेंथ भी ठीक ठाक ही है, ज़्यादा लंबा भी नहीं है। और यहाँ पर ये क्या है, यहाँ पर यूजर मैनुअल है। इसको आप लोग कुछ फंक्शन यूज करने के लिए इसको पढ़ना पड़ेगा, इसको बाद में देखते हैं। इसमें कुछ भी नहीं है। अभी आते हैं हमारे प्रोडक्ट में। ये हमारा प्रोडक्ट नॉइस एक्स3 ट्रूली वायरलेस ईयरबड। ये चार्जिंग केस देख सकते हो, ये चार्जिंग केस। यहाँ पर हमारा ईयरबड, यहाँ पर देख सकते हो ये सील लगा है। यहाँ तो इसको हटाना पड़ेगा, हटा लेता हूँ इसको। ये है अब इसे यहाँ चार्जिंग किस में डाल के देखते हैं इसमें बैटरी हो या नहीं। हाँ, इसमें वाली बैटरी है। 3 लाइट ब्लिंक कर रहा है, लगभग 75% बैटरी इसमें है। अभी देखते हैं इसको चार्जिंग किस में डाल के। इसका इंडिकेटर चालू हो गया, चार्जिंग के लिए स्टार्ट हो गया है। अभी इसको भी डाल के देखते हैं। ये भी स्टार्ट हो गया चार्जिंग के लिए, देख सकते हो आप दोनों। तो लाइट जल रहा है, चार्जिंग स्टार्ट हो गया। अभी लाइट वेट है, 1500 mAh का इसमें बैटरी है। इसमें आप लोगों को 10 बार ईयरबड को चार्ज कर सकते हो आप लोग। अब इसको फोन के साथ पेयर करके देखते हैं। ये लेफ्ट वाला या राइट वाला, देख रहे हो लाइट ब्लिंक कर रहा है। एक साथ दबाना पड़ेगा दोनों को। फोन का ब्लूटूथ ऑन कर लेता हूँ, दिखाएगा। ये देख सकते हो नॉइस शॉर्ट एक्स पेयर कर दिया मैंने। कनेक्टिंग हो रहा है, कनेक्ट हो गया है। अभी है म्यूजिक प्ले करके देख लेते हैं हम लोग। प्ले हो रहा है। मैं लगभग इसको 1 वीक तक यूज़ करूँगा, उसके बाद एक फुल रिव्यू डालूंगा। वीडियो में इतने ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।